अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, हमारे पास ये CG125 बाइक आई है। इसमें मसला ये है कि ये बाइक की साउंड बहुत ज़्यादा ख़राब है। बाइक को स्टार्ट करते हैं इस तरह लग रहा है जैसे इसका इंजन बिल्कुल ख़त्म हो गया है। तो हमने बाइक को चेक किया, उसके अंदर इंजन ऑयल बिल्कुल भी नहीं है और उसमें जो मसला है वो अब हम खोलेंगे, खोल के फिर आपको चेक करवाएंगे कि उसमें क्या मसला है। तो आइए देखते हैं, ये वाली बाइक है, मैं आपको स्टार्ट करके चेक करवा देता हूँ। तो भाई स्टार्ट करके देखेंगे बाइक को। ये देखें, बाइक के अंदर से बहुत ज़्यादा शोर आ रहा है। तो भाई अब बाइक की साउंड आपने सुन ली है। माइक के अंदर हो सकता है ज़्यादा शोर ना आए, तो हम बाइक के इसके टैंकी टापे वगैरह खोलते हैं और टैपर कवर खोलते हैं। इसकी आवाज़ से ये लगता है कि इसके कुछ राड जो हैं वो ख़राब हो गए हैं। तो इसके अंदर कुछ राड होते हैं, सिलाइयाँ होती हैं, तो वो ख़राब हो गई हैं, जिसकी वजह से आवाज़ आ रही है। तो खोल के देखते हैं। लेकिन इसका हमने रिंग पिस्टन वगैरह का भी काम करना, क्योंकि इंजन ऑयल जो है वो बाइक के अंदर छोड़ती नहीं है, धुआं मारती है और ख़त्म हो जाता है। तो खोलते हैं बाइक को, फिर आपको चेक करवाते हैं। दोस्तों देखिए, यहाँ पे हमने जब इसका टॉप कवर खोला है तो ये जो ऊपर वाला पुश रॉड है इसका, ये बिल्कुल ख़त्म हो चुका है। इसमें तकरीबन 3 सूत्र की 2.5 सूत्र की जो है ना वो प्ले आ चुकी है, और ये नीचे वाला हमारा ठीक है। तो इसमें जो है पुश रॉड का मसला है, पुश रॉड घिस गया है, इसका कट गया, जिसकी वजह से जो है हमारी साउंड ख़राब हो रही है। तो अभी हम निकाल लेते हैं इसे, सारा हमने खोलना तो है। तो दिखाने का मतलब यही है कि इसमें इतनी जो बुरी साउंड आ रही थी, ऐसे लग रहा था जैसे इसका कनेक्टिंग रॉड आवाज़ कर रहा है, तो यहाँ पे पुश रॉड की आवाज़ थी। तो पुश रॉड तब्दील होंगे तो वक्ती तौर बाइक चल सकती है, लेकिन ये आयल उठा रही है, धुआं मार रही है, तो इसलिए हमने इसका काम करना है। तो ये इसका हेड सिलेंडर वगैरह हम इसका खोलेंगे। तो हमने इसका हेड सिलेंडर वगैरह खोल दिया है। तो यहाँ पे जो इसमें शोर आ रहा था वो यही था जो मैंने आपको पहले बताया कि इसका जो राड है, पुश राड, ये कट गया है और कट के इतना छोटा हो गया इससे। ये देखें, इस साइड से इतना छोटा हो गया है। तो पुश राड हमने इसके अंदर न्यू डालने हैं। वाल इसके कटे हुए हैं, वाल सीटों से बिल्कुल कट के बारीक हो गए, यहाँ से वाल इसके न्यू डलेंगे। और पिस्टन जो है वो काफ़ी लूज़ हो गया है, रिंग इसके काफ़ी कमज़ोर हैं, तो रिंग पिस्टन हमने इसमें नया डालना है। तो इसका काम हम खराद पे देंगे इसका बोरिंग वगैरह होने के लिए। तो पिस्टन इसमें जो है वो न्यू डलेगा 50 नंबर का। KYH इसमें डालेंगे, क्योंकि ये न्यू मॉडल है तो इसमें न्यू मॉडल का ही पिस्टन डलेगा। ओल्ड मॉडल का भी डाल सकते हैं, कोई इशू नहीं है। और वाल इसके अंदर हम न्यू डाल रहे हैं, इसके क्राउन के वाल हैं इसके, जो हमने लिए हैं न्यू मॉडल के। स्टैंडर्ड साइज़ के इसके वाल चल रहे हैं, तो स्टैंडर्ड साइज़ के ही इसमें डालेंगे, क्योंकि ये वाल इसके गाइडों के अंदर बिल्कुल पूरे हैं। ये देखें, बिल्कुल पूरे हैं, हल्के से भी लूज़ नहीं है। तो देखिए जी, वाल हमारे यहाँ पे बिल्कुल फिट हैं। तो वाल हमने इसके ग्राइंड करवा लेने हैं। जब भी हम हेड खोलें तो ये बुश वगैरह चेक कर लें, कोई बुश अगर स्लिप है, लूज़ है, तो वो हम न्यू डलवा देते हैं। और बोरिंग और इसका खराद का काम करवाने के बाद इसकी फिटिंग करनी है। और यहाँ पे हमारी केम जो है, केम गारी कनेक्टिंग राड बिल्कुल ठीक है, इसमें कोई मसला नहीं है किसी किस्म का, बिल्कुल ठीक है, प्ले स्ले कोई नहीं है इसके अंदर। तो ये काम करेंगे। इंजन ऑयल वगैरह तो ज़ाहिर है इसमें डलेगा ही, तो ये करके फिर आपको चेक करवाते हैं दोबारा इसकी फ़िटिंग, कि इसको हमने और क्या एहतियाती तदाबीर होती है जब हमने बाइक को फिट करना होता है। दोस्तों फाइनली हमारा काम हो गया, आ गया खराब से। वाल फिटिंग हो गए हैं, पिस्टन बोर हो गया है, पिस्टन में रिंग वगैरह हमने लगा दी है। और इसके साथ हमने ये पिन इसकी चेंज की है, फॉलोवर पिन। फॉलोवर हमारे ठीक थे, पिन कटी हुई थी, पिन हमने चेंज की है। और इसकी जो पुश राड थे वो पुश राड हमने चेंज करने हैं, जैसा कि मैंने आपको पहले बताया कि इसके पुश राड ही कटे हुए थे। तो पुश राड हम यहाँ पे यूज़ करेंगे क्राउन के, और जो वाल वगैरह हैं वो भी हम क्राउन के यूज़ कर रहे हैं। पिस्टन जो है वो हम इस्तेमाल कर रहे हैं इसके अंदर। तो यहाँ पे ये वाले जो राड हैं ओल्ड मॉडल वाले हम डाल देते हैं इसमें। तो इनका फ़ायदा ये होता है कि ये यहाँ से कटते नहीं हैं जल्दी, क्योंकि ये बाइक जो है बहुत ज़्यादा रफ़ चलती है, जिसकी वजह से हम ये वाले राड इस्तेमाल कर रहे हैं। तो अभी हमने वाल फिट कर लेने हैं इसके। हल्का सा ऑयल लगा लेते हैं। सफाई हमने इसकी मुकम्मल कर ली है।
वाशरें हमारी होनी चाहिए यहाँ पे। ये वाशरें हमारी मौजूद है, मैंने पहले वाशरें रख के इनमें ऑयल वगैरह लगा दिया था ताकि ये मसला ना करे, गिर ना जाएं। वाल सीलें हमारी आ गई हैं। ये देखें जी, स्प्रिंग वाल वाले आ जाएंगे तो यहाँ पे ये स्प्रिंग का नीचे जो ये ज़्यादा नज़दीक वाला हिस्सा है ये हमने नीचे की तरफ रखना होता है, और इस तरीके से हमने रिटेनर लगा के इसके अंदर काटर लगाने हैं और लिफ्टर के साथ फिट कर देना है रबड़ हैमर की मदद से। ये देखिए जी, इस तरीके से हम हल्का सा इसके ऊपर थोड़ा सा इम्पैक्ट करेंगे तो ये लग जाती है। तो ये काटर एक निकल गई है, इसको दोबारा लगा लेते हैं। ये देखिए जी, ये वाली साइड लग गई है, इस साइड पे लगा लेना है। इस तरीके से हमारा हेड फिट हो गया। अब हमने पिस्टन को लगाना है राड के अंदर। पिस्टन राड के अंदर लगेगा। रिंग जो है हमने चारों कोनों पे रखने होते हैं इस तरीके से। ये लाग लगाते हुए ये ख्याल रखेंगे यहाँ पे कपड़ा लगा लें ताकि आसानी के साथ लाग लग जाए, गिर ना जाए इंजन के अंदर। देखिए जी, लाग हमारा लग गया है। ऑयल लगा लें। फॉलोवर के अंदर ऑयल डाल लें थोड़ा सा। ये देखिए जी, बस अब हमने इसको फिट कर देना है। हल्का सा ऑयल यहाँ पे लगा लेते हैं। ये फॉलोवर का ख्याल रखना है कि ये दोनों चौड़े होने चाहिए। अगर नज़दीक होंगे तो ये एक साइड में बाज़ औक़ात फंस जाते हैं तो काम हमारा ख़राब हो जाएगा। वरना निचले वाले डावल हमारे मौजूद हैं तो दो डावल यहाँ पे, एक इस तरफ और एक इस तरफ हमारा आएगा। गैस्केट हमारा आ जाएगा और इसके ऊपर हमारा हेड आ जाएगा इस तरीके से। या बाकी की फिटिंग करके हम आपको इसकी चेक करवाएंगे स्टार्ट करके साउंड किस तरह बना है इसका। भाई ये हमारा हेड फिट हो गया है, नट वगैरह टाइट कर लिए हैं हमने, हेड के स्टड वगैरह सारे। तो पुश रॉड लगा लेते हैं। तो इस तरह लगाना होता है पुश रॉड, आराम से इसको बिठाना होता है। यहाँ थोड़ी सी अगर गलती हो जाती है ये पुश रॉड नीचे गिर जाता है इसके अंदर, फिर दोबारा हेड सिलेंडर खोल के ये निकलता है। तो इसलिए यहाँ ये आराम से हम लगा लेते हैं। ये रॉकर असेंबली के अंदर दोनों डावले होना ज़रूरी हैं। इस तरीके से रॉकर असेंबली को बिठा के बोल्ट लगा देने हैं। बस अब हमने इसका बाकी का काम कंप्लीट करना है, यानी इसकी ये रॉकर असेंबली टाइट करके और इंजन ऑयल इसका डालना है और टैपर इसके एडजस्ट करके बाइक को स्टार्ट करेंगे और आपको साउंड चेक करवाएंगे इसकी। दोस्तों हमारी जो है ना बाइक फिट हो गई है। अभी टैपर वगैरह हमने सेट कर लिए हैं। तो अभी इसमें स्टार्ट करके बाइक की साउंड चेक कर लेते हैं कि बाइक की साउंड अब कैसी है। तो ये देखें जी, बाइक हमारी बिल्कुल साउंड प्रूफ है। इंजन बिल्कुल हमारा स्मूथ चल रहा है, कोई किसी किस्म की गैर ज़रूरी आवाज़ नहीं है इसके अंदर से। सलेंसर की साइड से भी साउंड चेक कर लेते हैं। ये देखें, साउंड बिल्कुल बेहतरीन है हमारा। तो इस तरीके से हमने बाइक का काम कर लिया है। और इसमें यह है कि थोड़ी सी अगर एहतियात कर ली जाती तो कोई ये इतना बड़ा मसला नहीं था। इसमें अगर ऑयल का ख्याल रखा जाता तो इस तरह की गलती नहीं होनी चाहिए।
दोस्तों यही थी हमारी आज की वीडियो। उम्मीद है वीडियो आपको अच्छी लगेगी। वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक करके दोस्तों के साथ शेयर कर दें। मिलते हैं किसी नई वीडियो में, इजाज़त चाहते हैं। अल्लाह हाफिज़।